छोटी दिवाली की सुबह दर्शन करने गए मंदिर में और अपने एरिया की फेमस जलेबी ट्राई किया। बहुत यमी थी, बहुत अच्छा लगा। संडे है, फंडे है, ये नाश्ता किया चाय सैंडविच का एंड देन आई वेंट फॉर अ स्ट्रॉल इन द गार्डन। इट वॉज टाइम टू मीट माई फ्रेंड्स, माई लॉयल फ्रेंड्स, कुछ कुछवा, द प्यारा गिल्लू एंड देयर टीम। सो चावल डाला और मैं इन लोगों की मस्ती देख रही थी, कितनी जल्दी जल्दी आ रहे हैं, सब एक दूसरे को बता रहे हैं कि आ जाओ खाना लग गया है। और एक दूसरे को बुलाने के बाद दे आर हैविंग अ गुड टाइम। हियर आई फाउंड समथिंग, कदम का पेड़।